चलिए दोस्तों, आज हमारे पास है वॉशिंग मशीन और आज ये इसमें जो दोस्तों कस्टमर की कंप्लेंट आई है, वो जब भी कस्टमर इसमें कपड़े धोता है तो ये जो ना काफी सारी आवाज कर रही है और लोड भी नहीं उठा रही है, यानी कपड़ों को अच्छी तरीके से धो भी नहीं रही है। ठीक है, जैसे ही इसमें पानी डाल देते हैं और कपड़े डाल देते हैं तो घर घर की काफी सारी ये आवाज कर रही है वॉशिंग मशीन। तो मैं कंडीशन आप लोगों को दिखा देता हूँ। एक लंब को जैसे इसको घुमाते हैं तो दोस्तों बिल्कुल ठीक चल रही है, लोड भी ले रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, जैसे ही दोस्तों हम वॉशिंग मशीन को दूसरी साइड को यानी किलोवाट को तो ठीक चल रही है और एंटी किलोवाट को जैसे ही हमारी मशीन घूमती है तो काफी सारी घर घर की आवाज कर रही है और घूम भी नहीं रही है, यानी कि लोड नहीं ले रही है। ठीक है, देखिए इस प्रकार से जैसे रोकी हमने घर घर से काफी सारी आवाज कर रही है। तो इस कंडीशन में हमारी वॉशिंग मशीन में क्या प्रॉब्लम होती है, किस प्रकार से हमें वॉशिंग मशीन को चेक करना है। अगर मान लीजिए आप लोगों की वॉशिंग मशीन में ये प्रॉब्लम है, चाहे दोनों साइड को वो घर घर की आवाज कर रही है, चाहे एक साइड को घर घर की आवाज कर रही है, तो हमें क्या क्या चीज चेक करनी है। ठीक है, तो सबसे पहले हमें मोटर चेक करनी है। तो मोटर तो हमारी दोनों साइड को घूम रही है, प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम में ये आवाज कर रही है। ठीक है, तो आवाज करने का जो दोस्तों सिस्टम होता है वो अलग होता है। ठीक है, उसमें दो प्रकार की परेशानी होती है, एक तो होता है हमारा पल्सेटर खराब और एक होता है हमारा गियरबॉक्स खराब। ठीक है, तो अब आप लोगों को ये सर्टिफाइड कैसे करना है कि हमारा इसमें गियरबॉक्स खराब है या फिर पल्सेटर खराब है। ठीक है, तो ये चेक करने के लिए देखिए सबसे पहले आप लोग इसको पल्सेटर को खोल भी सकते हैं, इसकी चूड़ियां भी देख सकते हैं कि इसकी चूड़ी तो कहीं से मरी हुई नहीं है। ठीक है, उसके लिए आप लोगों को क्या काम करना होगा कि गियरबॉक्स किस प्रकार से चेक करें बिगर खोले वॉशिंग मशीन को कि वॉशिंग मशीन का गियरबॉक्स खराब है या फिर सही है। तो देखिए सबसे पहले पीछे आ जाना है, जब वॉशिंग मशीन को आप लोगों को चला देना है। जब भी हमारा गियरबॉक्स खराब होता है तो ये जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर वो पानी देने लगता है नीचे से। ठीक है, और काला पड़ जाता है, ग्रीस वगैरह निकलने लगता है, जंग वगैरह आ जाता है, ये सारी चीजें मतलब गियरबॉक्स जब भी हमारा खराब होता है